नमस्कार दोस्तों, हेलो किसान चैनल में आपका स्वागत है। किसान भाइयों, पिछली वीडियोस में हमने आपको डेयरी के बारे में सभी चीज़ें बताई। इस वीडियो में हम आपको देसी गायों की डेयरी के बारे में बताएंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं कि हम आज आए हैं देसी डेयरी। देसी डेयरी आपकी देसी गिर गायों की डेयरी है जो आपकी मेरठ में स्थित है। आज हम बात करेंगे देसी डेयरी फार्म के ओनर से। उनसे हम पूछेंगे कि गिर गाय खरीदें या साहिवाल। गिर गाय आप खरीदें तो कौन सी ब्लड लाइन खरीदें। आप गिर गाय खरीद रहे हैं, वो कितना दूध देती है, कैसे आप मुनाफा कमा सकते हैं, कैसे जो आपका गोबर है उसकी बिक्री हो सकती है या गौमूत्र की उसकी बिक्री हो सकती है। जब भी आप गाय खरीदते हैं गिर गाय, तो वो आप कहां से खरीदें। ब्लड लाइन, जो सबसे अच्छी ब्लड लाइन है गिर गाय में, वो कौन सी है। ये सभी चीजें आज हम देसी डेयरी फार्म के ओनर से पूछेंगे। चलिए यह इंटरव्यू शुरू करते हैं। सर, जो देसी गाय और एचएफ पालने में आप क्या अंतर देखते हैं कि क्या अंतर है। जब आप डेयरी करते हैं तो आपको दूध नहीं देखना होता, आपको देखना होता है बिजनेस। आप बिजनेस कर रहे हैं तो आप क्या कह सकते हैं कि आपको किस तरीके से, मतलब कि क्या प्रॉब्लम आ सकती है एचएफ में, या क्या प्रॉब्लम है आपकी देसी गाय में, क्या फ़ायदा है इससे, वो आप हमें बताइए सर। देखो दोस्त, सबसे बड़ी चीज़ है कि देसी गाय को आप जब भी लेंगे एचएफ गाय के मुकाबले इसमें कभी भी आपको बीमारी की शिकायत नहीं मिलेगी। मौसम के हिसाब से ये अपने आप को अनुकूल है। किसी भी मौसम में ना इनको सर्दी की समस्या, ना इनको गर्मी की समस्या, ना इनको बरसात की समस्या है। अगर आप बिज़नेस के हिसाब से बात करते हैं तो बिज़नेस के हिसाब से ये ज़रूर है कि इनका दूध कंपैरेटिव टू एचएफ गाय के काफ़ी कम होता है। एक गाय एक दिन में एवरेज 10 से 12 लीटर दूध देती है, जबकि वही एचएफ गाय आपको एक दिन में 20 लीटर तो मिनिमम देती है। परंतु बात फिर सारी घूम के वहीं आ जाती है कि अगर आप क्वांटिटी पे जा रहे हैं या क्वालिटी पे जा रहे हैं। आपको दूध बहुत ज़्यादा मिल जाएगा, लेकिन उस दूध में क्वालिटी नहीं मिलेगी। आपको क्वालिटी चाहिए तो आपको फिर देसी गाय पर ही आना पड़ेगा। शास्त्रों में, डॉक्टर्स भी, हर जगह आपको लिखा गया है कि देसी गाय का दूध को माँ के समान बताया गया कि माँ के दूध के समान है। इसीलिए शायद पुराने ज़माने में गाय को गाय माता कहा जाता था, क्योंकि इसका दूध और माँ का दूध बराबर माना जाता है। परंतु वो इसी देसी गाय का दूध है, वो एचएफ या जर्सी गाय का दूध नहीं है जिसको आप माँ के दूध के बराबर मानते हैं। सर, तो जैसे इसका जो सुनने में आया है कि इसका जो आपका गौमूत्र होता है उसकी भी बिक्री आप कर सकते हैं, तो हाँ, हमारा बहुत सारी फार्मा कंपनी हैं जो कि हमसे संपर्क करती हैं गौमूत्र के लिए, और इनका गौमूत्र कलेक्शन करने के बाद वो आराम से आपका 10 से 15 रुपये लीटर के हिसाब से फार्मा कंपनी अलग अलग आपसे परचेज़ कर लेती हैं। उसमें कोई समस्या नहीं है। वो खुद हम लोगों से आके मतलब अपनी रिक्वायरमेंट देते हैं कि उनको गौमूत्र की रिक्वायरमेंट है। और ऐसा है कि कैंसर की तो कोई भी दवाई ऐसी बनती ही नहीं है कि जिसमें गौमूत्र इस्तेमाल ना होता हो। कैंसर की जितनी भी दवाइयाँ बनेंगी उनमें गौमूत्र तो इस्तेमाल होगा ही होगा। तो ये एक अलग आपके पास सोर्स ऑफ इनकम है। तो सर, क्या प्राइस है, मतलब कि कितने रुपए लीटर में आप। मिनिमम 10 रुपये लीटर से बिकना शुरू हो जाता है। उसके बाद आप कितने तक भी उसको, ये आपके ऊपर है। 10 से 15 के बीच में उसका रेट आपको मार्केट में आराम से मिल जाता है। सर, आप देसी गायें सिर्फ आपकी गिर नहीं, बहुत सी नस्लें होती हैं। अब आपको किस नस्ल की देसी गाय से आपको स्टार्ट करना चाहिए, आप क्या मानते हैं सर। देखिए, जो आपके पास सबसे ज़्यादा अवेलेबल हो उसके हिसाब से वैसे शुरू करना चाहिए। मैंने जैसे शुरुआत में साहिवाल से शुरू किया था। मुझे साहिवाल गाय आराम से मिल जाती हैं यहाँ पर, मैंने उनसे शुरू किया। उसके बाद फिर मैं सेकंड लॉट जो लेकर आया, मैं अपनी गिर गाय का लेकर आया। शुरुआत में 6 गाय साहिवाल लाया, उसके बाद 6 गाय गिर लाया। लेकिन गिर का मुझे रिज़ल्ट साहिवाल के मुकाबले ज़्यादा अच्छा लगा। उसके बाद अब मैं फिर इसीलिए पूरा का पूरा गिर पर ही कन्वर्ट हो गया। अब मैं केवल गिर ही रखूँगा। सर, जैसे कि सुनने में आया है कि वो 50 लीटर वाली गिर गाय या आपकी 40 लीटर वाली गिर गाय, उसके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं कि जैसे अभी हमने आपसे बात की कि 11 में बहुत मिथ मार्केट में फैला हुआ है, पर सच्चाई यही है कि कोई भी, अगर आप प्योर ब्रीड की देसी गाय ले रहे हैं, आपकी ब्रीड अगर सही है, तो वो कोई भी देसी गाय आपकी 12 मैक्सिमम 13-14 बस, इससे ऊपर दूध नहीं देगी। चाहे वो गिर है, चाहे वो साहिवाल है। हाँ, आप इसका दूध बढ़ा सकते हैं, पर फिर वही समस्या आ जाएगी कि वो दूध आपका A2 मिल्क नहीं रहेगा। आप इसमें एचएफ को क्रॉस करा के आप इसका दूध बढ़ा सकते हैं, लेकिन वो दूध फिर आपका A2 मिल्क नहीं रहेगा, क्योंकि क्रॉस ब्रीडिंग के बाद मिल्क A2 से A1 में कन्वर्ट हो जाता है।
सर जैसे आपने ये गिर गायें पाली हुई है, आप कैसे पता लगा सकते हैं कि ये आपका ओरिजिनल गाय हैं या आपकी गिर गाय प्योर देसी? की देखो, मैं आपको थोड़ी सी पहचान बता देता हूँ। सबसे अच्छा आप ये देख रहे हो, इसके ऊपर हम जो है, गिर गाय में सबसे ज़्यादा हम इसी के ऊपर मिलता है। इसकी ये कॉलर, इसके कान, इसका ये माथा देखेंगे आप, उठा हुआ माथा मिलेगा हमेशा। इसका ये नीचे आ जाए हम तो ये जो टाट है ये पूरा पीछे से कनेक्ट होता हुआ आएगा थन के पास से। तो ये सब कुछ क्वालिटी होती हैं जो केवल गिर नस्ल की गाय में ही मिलेंगी आपको, औरों में अलग मिलेंगी। अब जैसे मैं बात करूं, ये साहिवाल है, आप इसका माथा देखेंगे और उसका माथा देखेंगे, आपको अलग ही अपने आप दिखाई दे जाएगा कि कितना फ़र्क है। इसके कान और उसके कान, ये भी 100% साहिवाल है, वो 100% गिर है। तो दोनों को आप अगर क्लोज करके जूम करके दिखाएं तो मेरे ख्याल से अपने आप ही आपको फ़र्क दिखाई दे जाएगा। अब सर गिर गाय की जैसे ब्लड लाइन क्या चीज़ है गिर गाय की, और कैसे आदमी पहचान सकता है, इसके बारे में आप थोड़ा बताइए। गिर में हमारे देश में टोटल 18 ब्लड लाइन अवेलेबल है, ठीक है, जिसमें भावनगर है, जामनगर है, श्वेत कपिला है, कृष्ण कपिला है। इस तरह से कुल मिला के 18 ब्लड लाइन हमारे पास अवेलेबल है। अगर आप प्योरिटी के ऊपर जाते हैं तो आपको केवल और केवल 18 नस्ल की ही 18 ब्लड लाइन में से ही आपको कोई एक ब्लड लाइन गिर के लिए लेनी पड़ेगी। इसके अलावा अगर आप लेते हैं तो वो कहीं ना कहीं उसमें क्रॉसिंग या क्रॉस ब्रीड हुआ है। आपके पास सर कितनी ब्लड लाइन है? हमारे पास अभी 4 ब्लड लाइन है। श्वेत कपिला, भावनगर है, जामनगर है और एक ये इधर। इन ब्लड लाइंस में सर आप थोड़ा डिफरेंस बता सकते हैं कि कैसे ब्लड लाइन का, क्योंकि आप पहले तो गिर गाय पहचानना ये बड़ा मुश्किल है, दूसरा फिर आ जाता है कि ब्लड लाइन। देखो, ब्लड लाइन का कोई ऐसा स्पेसिफिक वो नहीं है कि आपकी ये ब्लड लाइन है तो ये ज़्यादा अच्छा दूध देगी या ये ब्लड लाइन है तो ये ज़्यादा अच्छा। थोड़ा सा एक फ़र्क होता है कि जैसे भावनगर ब्लड लाइन की अगर आप बात करें तो इसका दूध कंपैरेटिवली ज़्यादा अच्छा माना जाता है, ठीक है, रैदर दैन जामनगर या विजयनगर ब्लड लाइन पर अगर आप जा रहे हैं तो उसके मुकाबले भावनगर का ब्लड लाइन ज़्यादा अच्छी मानी जाती है। अब जैसे श्वेत कपिला है, ये वाली आप देख रहे हैं, ये एक कह रहे कि इंडिया में ये बहुत ही रेयर मिलने वाली प्रजाति ब्लड लाइन है। हार्डली, मतलब आई डोंट थिंक कि इंडिया में आपको इजीली अवेलेबल हो पाएगी ये वाली ब्लड लाइन। तो इनका रिज़ल्ट कंपैरेटिवली थोड़ा सा बेटर है। जैसे जामनगर ब्लड लाइन आपको बहुत आराम से मिल जाती है, उसके मुकाबले थोड़ा सा रिज़ल्ट 19 से इसका, बाकी इतना नहीं है कि बहुत ज़्यादा इनमें फ़र्क हो। अब सर जैसे कि स्टार्टिंग करना है, हमें डेयरी स्टार्ट करना है, गिर गाय खरीदनी है, अब खरीदे तो खरीदे कहाँ से? गिर गाय का जो ओरिजिन है वो गुजरात से है बेसिकली। गुजरात में भी आप सौराष्ट्र रीजन में चले जाएं तो सौराष्ट्र रीजन से ही आपको गिर गाय, सबसे अच्छी गिर गाय आपको सौराष्ट्र रीजन में मिलती है। सर प्राइस कितना ऑन एन एवरेज आप अगर आप प्योर गिर पे जा रहे हैं तो वो आप ये मान के चलिए कि 1 के आसपास आपको होगा, 1+ ही आपको पड़ेगा। तो किसान भाइयों, यहाँ पर यह वीडियो हम समाप्त करते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप यह वीडियो लाइक करें, सभी किसान भाइयों तक आप यह वीडियो शेयर करें, और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय किसान। बताइए चारा कैसा? अच्छा, तो देख सकते हैं कि चारा खाने में इन्हें बड़ा मजा। हाँ जी, एक इंच का हो जाए ना।